टोरो स्टोरो ए थले की शाह। अस्सलाम वालेकुम जी। ये एक बहुत खूबसूरत जानवर जाते जाते नजर आया मंडी में, तो मैंने कहा इसकी वीडियो बना दूं। ठीक है जी। ये थोड़ा करीब से दिखा दें। ये माशाल्लाह हीफर है, यंग जानवर है। ठीक है जी। दूसरा वारा है जानवर। पहले आप अच्छे से देख लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शायद बच्ची दिखा। अच्छा जी, ये भाई हमारे साथ खड़े हैं। पक्का अड्डा यहाँ पे मानक मोड़ मंडी पे इनका है, जो मल्लुमोर के नाम से पहले थी। तो इनसे सारी अपडेट लेते हैं इस जानवर की। और इनका सबसे पहले अपना नाम बता दीजिए। जी मोहम्मद अली बलोच। मोहम्मद अली बलोच भाई हैं। ठीक है भाई, इस जानवर का मुनासिब सा रेट बताना। जो लोग मेरे थ्रू राब्ता करें उनके साथ प्यार मोहब्बत से। जानवर जो है ना, लोग आते हैं दूर दूर से। ठीक है जी। पंजाब और केपी के से खसूसन जो मेरे जानने वाले हैं ना, वो लोग आते हैं। ठीक है जी। आपने अपना नंबर लिखवा देना है, और इस जानवर का या कोई और जानवर आपसे कोई ले तो मुनासिब रेट में भाईजान मोल कराना तो 8.5 लाख की फाइनल दे देनी, 7.5 दी। ये 7.5। मौके पे है तो प्यार मोहब्बत हो जाएगी। ठीक है जी। नंबर दिखा देगी। हाँ, नंबर 0343 786 2558। जानवर अच्छा है। ठीक है, अगर कोई दूध लेने वाला हो तो 30 लीटर करने वाला, फार्म पे खड़ा हो, शावर पंखा हो, 30 लीटर वाला। ठीक है जी। ये मैं कोई तारीफ नहीं कर रहा, जाती तौर पे जानवर जो है मुझे अच्छा लगा है, रुक के वीडियो बनाई है आपकी इंफॉर्मेशन के लिए। ठीक है जी। तो ये जानवर जो है ना, भाई का नंबर आपने नोट कर लिया है, तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना आपने, और वीडियो को शेयर करें अगर आपने नहीं खरीदना।